निकलिए मेरे घर से और यहाँ पर दोबारा मत आइएगा और अपना सामान भी ले जाइए। पापा को घर से भगा दिया, मैं भी यहाँ नहीं रहूंगी, मैं भी जाती हूँ पापा के साथ। बेटी रुक जा, बेटी रुक जा, तुझे नहीं भगाया। चल बेटी यहाँ से, यहाँ दोबारा नहीं आएंगे। अरे पापा के पैसे गिर गए, एक काम करती हूँ, पापा के पैसे चप्पल में छुपा लेती हूँ, पापा को तो मालूम भी नहीं चलेगा। अरे बेटी मेरा यहाँ पर पैसा गिर गया होगा। अरे पापा को तो मालूम भी नहीं चला।